वालेकुम, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ खैरियत से हों। आज हम बना रहे हैं चिकन का कोफ्ता। ठीक है, तो सबसे पहले कढ़ाई गरम कर लिया है, उसमें तेल डालें। तेल थोड़ा करकरा जाए तो उसके बाद प्याज डाल देंगे। थोड़ा सा लहसुन अदरक डालेंगे का पेस्ट, लहसुन अदरक का पेस्ट। हल्दी डालें, मिर्च, हल्दी, ज़ीरा और धनिया, थोड़ा सा गोल मिर्च, नमक, धीमे धीमे भून लेंगे। ये देखिए, ये चिकन है पिसा हुआ, बिरयानी है प्याज का किया हुआ, और ये धनिया की पत्ती है। अब इसमें मसाला डालेंगे। थोड़ा सा ज़ीरा, थोड़ा सा गोल मिर्च, और थोड़ा सा नमक। बस इसका बोल बना लेंगे। ये देखिए मसाला तेल छोड़ दिया है। इसमें क्या करेंगे हम लोग, थोड़ा सा पानी डाल देंगे। अब उसमें हम लोग जो ये बोल बनाया कोफ्ता, उसको डाल देंगे। और इसको धीमा कर देंगे। पाँच मिनट तक इसको छूना नहीं है, इसको वैसे ही छोड़ देना है। ये देखिए, अब 5 मिनट में इसको फिर हिलाएंगे। चम्मच से नहीं हिलाएंगे, इसको ऐसे ही हिलाएंगे। ठीक है, ये देखिए, अब इसमें चम्मच आराम से लगा सकते हैं क्योंकि ये टाइट हो गया। बस धीमा धीमा इसको चलाते रहे। ये देखिए हो गया है। ठीक है, देखिए ये हो गया है। ठीक है, पूरा तेल छोड़ दिया। अब आप चाहिए तो इसमें ग्रेवी लगा सकते हैं।
और नहीं तो फिर ऐसे ही। अगर रेसिपी पसंद आई होगी तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और मुझे फॉलो कीजिएगा। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।